नहीं तुमको बोले खाने पीने कोई दिक्कत तो नहीं है ना ना कोई दिक्कत नहीं। तुमको डिस्टर्ब नहीं है। आपसे बड़ा नशेड़ी खुद है, हमको कोई डिस्टर्ब नहीं जेब में लेके चलता है, अफीम गांजा खुद ही लेके चलता है एनी टाइम। वो हर कोई जाना देख रहे हो राजू। कोई जानता था कि यहाँ कोयला का आदमी हो। हम लोग आगे रहते थे तो वहाँ पर इस टाइम मुझे मशीन चेक कर रहा था। रोज तो आते हो खदान, पहला वीडियो बना रहे। वीडियो बनाने का टाइम नहीं ना मिलता भाई, आते तो रोज है, आज मिल गया मौका तो मौका भी देखना। कुछ बोलना चाहते हो क्या? देखे कुछ बोलना नहीं चाहते भाई, हाँ बोलेंगे कोयला कौन